देखो वैसे तो ये रेसिपी इंडिया में ऑलमोस्ट सबका फेवरेट है, पर बहुत लोगों को लगता है कि घर पे बनेगा नहीं। अयो ऐसा नहीं है जी, देखो मैं बताता है बहुत इजी और बहुत सिंपल तरीके से। देखो ये भाजी में 8 लोगों के लिए बना रहा है, तो तेल और बटर आप लोग अपने हिसाब से डालने का, ठीक है। देखो ये 4-5 हरी मिर्च, 7-8 लहसुन कली और घूमने का गली गली, और ये 6 से 7 कश्मीरी लाल मिर्चे कम से कम 3 से 4 घंटा भीगे लाए। अभी देखो ये सब में पानी भर के ये सबको अच्छे से पीसने का, पेस्ट बनाने का, ये सबका लहसुन का अलग, मिर्ची का अलग और कश्मीरी मिर्च का अलग। देखो ये कश्मीरी मिर्च तीखा नहीं आता, तो आप लोग इसके बदले में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो अभी मेन प्रोसेस, आप लोग तवा लो, कढ़ाई लो, पतीला लो, कुछ भी लो। पहले तेल डालने का, फिर बटर डालने का। अभी इसमें आधा एक चम्मच जैसा साबुत जीरा, अभी इसमें 1 कप कांदा डालने का, टुकड़ा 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 टुकड़े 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 टुकड़े